ये ठेले वाला चुपके से अपने दोस्तों को पाइप से जूस पिला रहा था। तभी इसका सेठ आ जाता है। तब ठेले वाला कहता है, अबे सेठ आ रहा है, जल्दी से पाइप लेके टेबल के नीचे छुप जाओ। तब ये लोग पाइप लेके छुप जाते हैं। फिर सेठ आके कहता है, आज कितने माल बेचे? तब ठेले वाला कहता है, सेठ आधे से ज्यादा माल बिक गए। तब सेठ कहता है, कितने के बेचे? तब ठेले वाला कहता है, सेठ पूरे 50 रुपए के। तब सेठ कहता है, अबे 1 महीने से यही 50 रुपए दिखा रहा है, तू और चला जाता है। फिर मौलवी की ठेले में जाकर परेशान खड़ा था। तब मौलवी कहता है, क्या हुआ, क्यों परेशान हो? तब सेठ मौलवी को पूरी बात बताता है। तब मौलवी कहता है, इसका मतलब तुम्हारा नौकर ही कुछ हेरा फेरी कर रहा है, तुम जाके बोलो मैं कुछ दिन के लिए शहर जा रहा हूँ, फिर यहाँ से देखेंगे माल कहाँ गायब करता है। फिर सेठ ठेले में जाता है और नौकर से कहता है, मैं कुछ दिन के लिए शहर जा रहा हूँ तो कारोबार संभाल लेना। तब नौकर कहता है, जी सेठ कारोबार संभाल लूंगा। फिर सेठ चला जाता है। लेकिन सेठ ने अब जो इस नौकर के साथ जो किया उसे देखकर तो आपके होश उड़ जाएंगे, लेकिन उसे देखने से पहले बजरंग बली का नाम लेके वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करें और कमेंट में जय बजरंग बली लिखें। तो दोस्तों, दरअसल सेठ शहर नहीं जाता है और नौकर की चोरी पकड़ लेता है।